सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ टिप्स इन हिंदी चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारे नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हेल्थ टिप्स इन हिंदी चैनल में फिर एक नए वीडियो के साथ। मुंह की बदबू दूर करने का इलाज 10 आसान उपाय और घरेलू नुस्खे। मुंह से दुर्गंध आने के कारण कई बार लोगों को शर्मिंदा होना पड़ता है। जिस व्यक्ति या महिला के मुंह से बदबू आती है, अक्सर लोग उनसे दूर भागते हैं, उनकी पीठ पीछे उनका मजाक बनाते हैं और उनके साथ रहना पसंद नहीं करते। सांसों की बदबू रोकने के लिए आजकल बाजार में भी कुछ ऐसी चीजें और दवा आती है जिनके प्रयोग से कुछ देर के लिए मुंह से बदबू आना रुक जाती है, पर ये सब कुछ समय के लिए ही होते हैं और महंगे भी होते हैं। आप घर पर प्रयोग होने वाली कुछ चीजों को इस्तेमाल करके मुंह की दुर्गंध दूर करने के उपाय कर सकते हैं। घर पर किए जाने वाले ये घरेलू नुस्खे सस्ते तो होते ही है और इन्हें करना भी आसान है। सांसों की बदबू के लक्षण। अधिकतर लोगों को खुद भी नहीं मालूम होता कि उनके मुंह से दुर्गंध आती है। ये जानने के लिए कि आपकी मुंह से सांस की बदबू आती है कि नहीं, आप मुंह के आगे हाथ रखें और जोर से सांस छोड़े और अपने हाथ को सूंघे। अब अगर हाथ से बदबू आए तो आपको मुंह से बदबू आने की समस्या है। मुंह और जीभ के छाले, मसूड़ों में इन्फेक्शन और बार बार मुंह में लार बनना मुंह की बदबू के कुछ लक्षण है। मुंह से बदबू आने का कारण: कब्ज होना, पानी कम पीना, दांत ब्रश ना करना, पेट का कोई रोग होना, मुंह में कोई रोग या इन्फेक्शन होना, भोजन करने के बाद मुंह साफ नहीं करना मुंह से बदबू आने का कारण है। मुंह की बदबू का इलाज के घरेलू नुस्खे। कुछ लोग सांसों की बदबू से छुटकारा पाने के लिए माउथ फ्रेशनर और महंगे टूथपेस्ट खरीदते हैं। आप यहाँ बताए गए कुछ घरेलू नुस्खे करके मुंह की दुर्गंध का इलाज आसानी से कर सकते हैं। 1-2 चम्मच नींबू का रस 1 गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर दिन में 2 बार इससे कुल्ला करें। कुछ दिन लगातार इस उपाय को करने पर मुंह से बदबू आना बंद हो जाएगा। 2. थोड़ा सा नमक सरसों के तेल में मिलाकर दांतों और मसूड़ों की मालिश करें। इस देसी नुस्खे को रोजाना करने पर मुंह से बदबू आने का सलूशन होता है और दांत भी साफ होते हैं। 3. मुंह की बदबू से बचने में ग्रीन टी पीने से भी फायदा मिलता है। ग्रीन टी से मुंह की बीमारियां होने का खतरा कम हो जाता है। 4. गेहूं के ज्वारे के रस का सेवन करने से मुंह साफ होता है और पायरिया के इलाज में भी ये उपाय दवा का काम करती है। 5. मुंह में 1 लौंग रखकर चूसने पर भी दुर्गंध आनी बंद हो जाती है। 6. तुलसी और जामुन के पत्तों के प्रयोग से सांस की बदबू खत्म कर सकते हैं। 3 से 4 तुलसी के पत्ते और 4 से 5 जामुन के छोटे हरे पत्ते चबाने से बदबू दूर होती है। 7. इलायची और पुदीना का पान बनाकर खाने से सांस की बदबू आना बंद होता है। 8. अनार के पेड़ की छाल पानी में उबाल ले और ठंडा होने पर इसे छान ले। इस पानी से गरारे और कुल्ला करे। इस घरेलू नुस्खे के प्रयोग से मुंह और सांसों की बदबू से निजात मिलती है। 9. 2 छोटी इलायची और थोड़ी सी मुलेठी चबाने से भी बदबू का इलाज कर सकते हैं। 10. दालचीनी के प्रयोग से भी मुंह की बदबू का उपचार कर सकते हैं। मुंह की दुर्गंध दूर करने के उपाय: 1. दिन में 2 बार ब्रश करें। 2. अगर मुंह से बदबू आ रही है तो दांतों को अच्छे से साफ करें और मुंह से कुल्ला करें। 3. भोजन करने के बाद सौंफ खाएं। इससे मुंह से बदबू नहीं आएगी और गले को ठंडक मिलेगी। 4. पानी कम पीने से भी अक्सर मुंह से दुर्गंध आने की समस्या हो जाती है। आप भी अगर इस समस्या से जूझ रहे हैं तो रोजाना 8 से 10 गिलास पानी जरूर पिए। 5. नीम का दातुन करने से दांत तो साफ होते ही है, साथ ही मुंह के दूसरे रोगों से भी छुटकारा मिलता है। बबूल का दातुन करने से भी मुंह और सांस की बदबू दूर होती है। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा। इससे संबंधित कोई भी सवाल हो तो हमें कमेंट जरूर करें और ऐसे ही न्यूज़ पढ़ने के लिए हमें लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।